साथ आज एक नई शुरुआत की जा रही है। आज के इस पावन अवसर पर हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। जैसलमेर की स्वर्णिम माटी में माननीय रेल मंत्री जी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। स्वागत है माननीय रेल मंत्री जी, स्वागत है माननीय सैनिक परिवहन मंत्री भारत सरकार। आपका आज के स्थान पर उत्तर पश्चिम रेल परिवार की ओर से हार्दिक स्वागत और